ए बुढ़िया, तेरी टोकरी तो टूट चुकी है। मेरा टोकरी देख, नया लिया है मैंने। ए बुढ़िया, हाथ मत लगा मेरी टोकरी में। दादी आप दुखी क्यों हो रहे हो? आप टेंशन मत लो, मैं तुम्हारे लिए नया टोकरी बना के लाती हूँ। आज मुझे कैसे भी करके दादी के लिए टोकरी बनाना ही पड़ेगा। उसने दादी का मजाक उड़ाया है, मुझे इसका बदला कैसे भी करके लेनी पड़ेगी। मेरी कोई नहीं है दादी के अलावा। दादी बहुत अच्छे इंसान है, उन्होंने मुझे बचपन से देखभाल करके इतना बड़ा किया है। मैं दादी के आंखों में आंसू नहीं देख सकता। मैं जल्दी जल्दी टोकरी बना लेती हूँ। अगर आप लोगों को मेरी बनाई हुई टोकरी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और मेरी इस छोटी सी टैलेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो फाइनली टोकरी तैयार हो चुकी है। हेलो दादी, तुम्हारा नया टोकरी कैसा लगा तुमको? बहुत अच्छा हुआ बेटी, सब लोग वीडियो को लाइक कर दो।